अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के? ठीक ठाक बिल्कुल। हेलो। आज जो है ना बहुत ही एक्साइटिंग डे है हमारे लिए और इसलिए क्योंकि जो मैं चीज़ लेकर आया हूँ बहुत मज़ा आने वाला है। बहुत नई नई चीज़ें देखने को मिलेंगी और आई एम प्रीटी श्योर कि हमारे जो नन्हे दोस्त हैं, बड़े दोस्त हैं, सब के सब जो है ना खूब एंजॉय करेंगे। तो आइए देखते हैं कि ये क्या चीज़ है जिसकी वजह से मैं इतना ज़्यादा पागल हो रहा हूँ और तिहामी भी जो है ना इतना क्रेज़ी हुआ जा रहा है कि ऐसी क्या चीज़ है। और हम कल से वेट करें, एक्चुअली कल ख़रीद के लाए थे और मैंने कहा था कि हम आराम से इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे क्योंकि रात को बहुत। और ये है जी सरप्राइज़ हमारा। आइए देखते हैं कि ये क्या है। प्लीज़ हेल्प। Yes, yes. ओह PS4 PS4 Pro. Pro। यस। और ये है जी 1 TB, है ना? हाँ, 1 TB PS4 Pro। और ये लेकर आए हैं हम। और सारा उसकी बैक साइड पे ये अपकमिंग गेम्स हैं इसकी। फीफा 2019, स्पाइडरमैन, फोर्टनाइट और गॉड ऑफ वॉर। और इसका वज़न है ठीक ठाक, इसका वेट है, निकालें, थैंक यू, ठीक ठाक वेट है इसका। तय ये मैंने कुछ गेम्स मंगवाई थी तो मैं चाहता हूँ 1 बाय 1 आप इनको ओपन करो। ओके, हाँ जी, हो जाएंगे हैं। इसके अलावा जो है बॉक्स में आई थिंक हाँ जी सी केबल्स वगैरह हैं जो ये है केबल्स इसकी। ये इसकी HDMI केबल है बिल्कुल। और ऑफ कोर्स जो PS4 स्लिम के साथ भी जो आए हैं हेडफोन्स, ये हल्के वाले जो हैं ये वो हैं। चलें, और फिर इसके अलावा जो है ये इसकी पावर केबल है। हाँ जी, देन इसकी हैंडबुक्स और ये इसकी माइक्रो USB, यस माइक्रो USB, हाँ जी, जो इसके साथ आती है। इसके अलावा जो है ये इसके साथ जो जॉयस्टिक है वो है नाइस। पीछे से थोड़ी सी ग्रिप अच्छी है इसकी जो है। अच्छा, पुरानी और नए के अंदर डिफरेंस सिर्फ ये है कि उसमें लाइट्स यहाँ आती थी, अब इसमें यहाँ पर भी शो कराएंगे। दिस इज़ द ओनली डिफरेंस। हाँ जी, जैसे ये आ रहा है, अगर आप देख सकते हैं तो ये बिल्कुल ये जो लाइट आ रही है पुराने में इधर आती थी, अब जो है नया जॉयस्टिक है उसमें इस तरह। बाकी सारे फंक्शंस वही सेम हैं, लेफ्ट राइट राइट वन, हाँ जी सब कुछ सेम है, एवरीथिंग इज़ द सेम, है ना? ते Yes. बाकी और कुछ भी नहीं है। हाँ जी, दैट्स इट। और फिर इसको ओपन करें हम। Here is the PS4 Pro। Oh, nice. ये है जो, ये इसके ऊपर क्रोम फिनिश है इसकी जो है,
एम्बेलिशमेंट जो है हाँ जी क्रोम से है, बाकी मैट है इसका, जिसकी वजह से ये है कि फिंगरप्रिंट्स जो हैं एटलीस्ट उसके ऊपर बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, ये देखें। It looks familiar like the Kit Kat. अच्छा Yes. हाँ जी भाई, बिल्कुल तिहामी सही कह रहा है कि ये वाकई जो है ना किट कैट की तरह है देखने में। 3 बार्स बने हुए हैं यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है इसका सोनी का लोगो है, और ये है जी PS4, और 3 ले लिया हुआ है, दिस इज़ द पावर बटन, और दूसरा जो है वो ये इजेक्ट का बटन है। यहाँ पर जो है 2 USB पोर्ट्स हैं जी, ये 2 USB पोर्ट्स हो गई इसकी, और यहाँ पर जो स्पेस है, स्लॉट है, अगर आपको नज़र आ रही हो किस तरह से, यहाँ CD के इन्होंने किए हैं। इसके अलावा बाकी हाँ जी द बैक बिल्कुल, ये जो है पावर स्लॉट है इसकी, ये उसकी जो है HDMI केबल की है स्लॉट, ये इसकी ऑक्स की है, बेसिकली यहाँ कैमरा लग सकता है हाँ जी। इसके अलावा जो है ऑप्टिकल आउट है ये, और ये USB पोर्ट है, और ये ईथरनेट के लिए है यहाँ पर। सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि इस दफ़ा वाला जो वर्जन है PS4 Pro के अंदर इन्होंने 3 स्लॉट्स दी हुई हैं USB की जो है, एक बैक पे है और ये 2 फ्रंट पे हैं। और ऑफ कोर्स इट्स एन अमेजिंग मशीन, डबल दी कन्फिग्रेशंस, जो PS4 Slim की है उससे ज़्यादा डबल कन्फिग्रेशंस हैं इसकी। तो आइए फिर देखते हैं कि ये क्या चीज़ है। इतनी हैप्पीनेस। फ्लॉस। Nice music. Nice music. I can listen to that every day. और ये मैं इसका सेटअप करने लगा हूँ अभी, देखते हैं कि किस तरह है। हाँ जी, और ये आप देख रहे हैं कि मैंने इसकी सेटअप जो है कंप्लीट कर लिया है, और देखिए स्क्रीन पे आ रहा है सेटअप योर PS4 इज़ कंप्लीट, एन्जॉय एन एक्साइटिंग वर्ल्ड ऑफ एंटरटेनमेंट। तो ये करते हैं स्टार्ट नाउ, एंटर, ये इसके चंद ऑप्शंस हैं। ये क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? बताओ तो, Setup हो रहा है. किस चीज़ का? As you can see here, PS4 Pro का setup हो रहा है. वाह जी वाह। ऑलरेडी सब पूछ रहे हैं कि तिहामी चैनल तो नहीं बना लेगा, व्लॉगिंग चैनल, लेकिन मुझे लगता है तिहामी गेमिंग चैनल बना लेगा। सबको पता कैसे चल जाता है? No. Something fishy going on here.